अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज आप लोग को बताने वाले हैं कि सर्दियों की अहम ज़रूरियात। जोड़ों के दर्द और ज़ुकाम से बचने के लिए खसखस की चाय कैसे बनाएं, देखें। हर मौसम से निपटने के लिए कुदरत ने हमें ऐसी बहुत सी चीज़ें अता की हैं जिनके इस्तेमाल से हमें फ़ायदा होता है। खसखस भी इनमें से एक है जिसमें सर्दियों में इस्तेमाल करना बेहद फ़ायदे। खसखस दरअसल बीज है जिन्हें मसाले के तौर पर अक्सर खानों में इस्तेमाल किया जाता है। इसकी तासीर गर्म होती है। खसखस में फाइबर, प्रोटीन, गुड फैट, मैग्नीशियम, कॉपर, मैग्नीशियम, फास्फोरस, जिंक, थायमन, आयरन और एंटीऑक्सीडेंट्स का मजमूआ केमियाई फोली मिनरल्स भी होते हैं। सर्दियों के मसाइल से बचने के लिए खसखस की चाय पीना बहुत मुफीद है। ये सर दर्द से लेकर दमा, नज़ला, जुकाम, खांसी और जिस्म की थकन भी दूर करती है। 1.5 कप पानी लें, इसमें 1 चम्मच खसखस डालकर इतना पकाएं कि पानी 1 कप रह जाए। अब इस पानी में हस्बे ज़रूरत चाय की पत्ती, चीनी और दूध डालकर पकाएं और कप में छान लें। खसखस की मज़ेदार और मुफीद चाय तैयार है। इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, दूसरों तक लाजमी शेयर करें ताकि किसी का फ़ायदा हो सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।